तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज सूरज। टेक्नो इंडिया में आप सभी का स्वागत है। तो भाई आज हम बात करने वाले एक लैपटॉप के बारे में, जो मतलब एचपी का लैपटॉप है। वो 4 GB रैम और इंटेल i3 6 जनरेशन का लैपटॉप है। इसमें मतलब ऑन का प्रॉब्लम हो रहा था, इसमें ऑन नहीं होता। तो इस ऑफ प्रॉब्लम का हम सोल्यूशन करेंगे आज। तो वीडियो को फुल्ली देखिए, देखने के बाद अपना अगर प्रॉब्लम होता है तो ईजिली आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलेगा, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।